नमस्कार दोस्तों, खांसी को कैसे ठीक करें। आज हम बात करेंगे खांसी की दवा के बारे में, जिससे कि एक ही बार में खांसी ठीक हो जाए। तो वो कौन सी दवा है जिसको एक ही बार पीने में खांसी ठीक हो जाए। तो दोस्तों, आप जो स्क्रीन के ऊपर देख रहे हो रेक्सकॉप DX कफ सिरप, यही वो दवा है जो एक ही बार पीने में खांसी पूरा ठीक हो जाता है। तो दोस्तों, ये जो कफ सिरप है इसका मार्केट प्राइस 116 रुपये और सिप्ला कंपनी द्वारा बनाया जाता है। तो दोस्तों, ये सिरप सुबह दोपहर शाम 3 बार 10-10 ml खाना खाने के बाद 3 बार पिए। ये 2 से 3 दिन में पूरा खांसी ठीक। और दोस्तों, यदि खांसी कुछ दिन पुरानी है, महीना हो गया, तो दोस्तों आपने इस दवा के अलावा और भी दवा पी रखी है और ठीक नहीं हो रहा है, तो मैं आपको ये दवा बता रहा हूँ। साथ में एंटीबायोटिक एमोक्सिपान 500 एमोक्सिलिन, ये कैप्सूल आता है एंटीबायोटिक, और ये डेप्लाकॉर्टिल 6 और ये सेट्रिजिन। दोस्तों, तो ये 3 प्रकार की दवा है इसके साथ में, और आप इन दवा का उपयोग करके कैसा भी पुराना खांसी रहेगा उसको ठीक कर सकते हैं। और ये जो दवा है सुबह शाम 2 बार, ये जो भी टैबलेट है 3 प्रकार के, इसको सुबह शाम 2 बार लें। और जो ये पीने वाला दवा रेक्सकॉप DX, इसको 3 बार। तो 3 दिन के अंदर कितना भी तेज़ या पुराना खांसी रहेगा, सूखा खांसी, वो क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों, ये आप ले सकते हो, बढ़िया दवा है। धन्यवाद।